मधुबनी के जयनगर शहर के कमला रोड स्थित एक निजी क्लिनिक में प्रसव के दौरान नवजात की मौत का मामला सामने आने के बाद क्षेत्र में सनसनी मच गई है। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल बना हुआ है। उधर सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर पूरे मामले की जांच में जुट गई है। बताया जा रहा है कि लदनिया के कुमरखत पश्चिमी के रंजित शाह की पत्नी अंबिका कुमारी को प्रसव पीड़ा होने पर परिजन कमला रोड स्थित राम जानकी मंदिर के समीप एक निजी क्लिनिक में भर्ती कराए थे। परिजनों का आरोप है कि प्रसव होने के बाद नवजात की तबीयत बिगड़ गई और उसकी मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। परिजनों ने क्लिनिक प्रबंधन पर लापरवाही का आरोप लगाया है। उनका कहना है कि समय पर समुचित उपचार नहीं मिलने के कारण नवजात की जान चली गई। वहीं क्लिनिक प्रबंधक की ओर से अभी तक आधिकारिक रूप से कोई बयान सामने नहीं आया है। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि मामले की जांच की जा रही है और आवेदन मिलने के बाद आगे की कानूनी प्रक्रिया अपनाई जाएगी। घटना के बाद स्थानीय लोगों की भीड़ क्लिनिक के बाहर जुट गई। लोग स्वास्थ्य सेवाओं की व्यवस्था पर सवाल उठा रहे थे। क्षेत्र में इस घटना को लेकर तरह तरह की चर्चाएं हो रही है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की छानबीन में जुटी हुई है। हम सब एली 6 बजे, 6 बजे एलियै हमसब आ तब एकरा सबके कहलियै से यौ, से हमरा बच्चाके आ पेशेंटके रिक्स लू। तऽ ई कहलकै, हम नहि लेब रिक्स। कहलकै, हम नॉर्मल करा देब। हम कहलियै, अहाँके तऽ नहि तऽ हमरा रेफर कर दू, नहि तऽ हम पेट खोलू, ओही पेट खोलू। तऽ ई की कहलकै, हम अहाँके नॉर्मल करवा देब, हम अहाँके रुकना स्थिर रहू ने। भरि राति कहै छी, हमरा पेशेंटके पेट खोलू, नहि तऽ हमरा भगा दू, रेफर करू। ई सब हमरा सबके घेर के जहाँ के सुइया देला तऽ की कहै छै, आप डॉक्टर हो गया है, फल्ला हो गया है। आ तब हमरा सबके गैर बात कऽ के भगबै छल गई सब। आ आपका लूर हो गया तऽ ई हो गया, से से सब कऽ छल। आ बच्चा के हमरा मारि देलक। भर्ती कब कराए थे? भर्ती 6 बजे शाम में। कल करवाए थे। 6 बजे में। ई नर्स है, ई नर्स एकटा है, से ई से एकटा सुइया दै छल आ नहि जा दै छल कतौ। हम कहलियै, हम चलि जायब दोसर ठिमा। आ नहि जा दै छल, बच्चा लऽ कऽ नहि भागऽ दै छल ई सब हमरा सबके। ये घर बच्चा कब दे एक्सपायर कर? यौ, हमरा सबके ई सब भागऽ नहि दै छल। बाबू के पेट खोल दे, नहि रेफर करा ले, पेट खोलै छै। रे बाबू के हमरा पेशेंट के हम राजी छी, पेट खोलू, नहि तऽ हमरा रेफर करू, हम कोचमे जायब। ई सब हमरा नहि भागल छल, कतहु नहि जाब छल। कतऽ घर भेल अहाँ सबके? कुमारखंड। नाम की अहाँके? नाम की अहाँके? अहाँके नाम? बबी कुमारी। बच्चा के कैची उची लगले है?